देख रहे हो क्या चीज का आवाज आ रहा है, पता नहीं क्या चीज का बाजा बज रहा इतना जोर से। और देख बाजा बज रहा है, झंडा फहरा और नेशनल डे सब मना रहा है। सब कोई नेशनल डे मना रहा है। हमारा कैंपस में सब नेशनल डे मना रहा है। सब कोई नेशनल डे मना रहा है, उसका जुलूस निकाल रहा है। नेशनल डे मनाने सब भारतीय डे पकड़ के सब जुलूस निकाल के पूरा घूम रहा है। पूरा औरत बच्चा सब मिलकर पूरा घूम रहा है।